हेलो फ्रेंड, माई सेल्फ विशाल एंड वेलकम टू मिस्टर धारणा यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक सोल्डरिंग आयरन। और फ्रेंड, सोल्डरिंग आयरन तो आपको सभी बना के दिखाएंगे, लेकिन मैं आपको थोड़ा एडवांस टेक्नोलॉजी का बना के दिखाने वाला हूं। और अगर आप इसे ऑनलाइन खरीद तो लगभग आपको 500 से 600 रुपये इसके देने पड़ेंगे, लेकिन मैंने आपको इस वीडियो में 60 रुपये के अंदर आपको बना के दिखाया ये वाला सोल्डरिंग आयरन। तो इसके अंदर आपको एक तो इंडिकेटर लाइट मिल जाएगी, जिससे आपको पता लग जाएगा इसके अंदर सप्लाई ऑन हो चुकी है। दूसरा, इसमें आपको ऑन ऑफ करने के लिए बार बार आपको पिन बार बार नहीं निकालनी होगी, क्योंकि इसके अंदर आप स्विच जो दिख रहा है आपको ये वाला, इसके अंदर आपको क्या है, ऑफ का भी बटन मिल जाएगा, ऑन का भी मिल जाएगा। और उसके साथ में आपकी जो इसकी स्पीड है, मतलब इसकी हीटिंग स्पीड है, वो आप कम ज़्यादा कर सकते हो। इस वाला स्विच से इसकी कम ज़्यादा हो जाएगी, हीटिंग जो है कम ज़्यादा हो जाएगी। आपको कितना गर्म करना आपके हिसाब से रख सकते हो। और फ्रेंड, वीडियो की खास बात यह है कि मैं इस सोल्डरिंग आयरन को आपको गिव वे करने वाला हूँ। मेरे चैनल का पहला गिव वे है, और इसी टाइप से आपको बहुत सारी वीडियोस ऐसे मिलेंगे जिसके अंदर आपको गिव वे मिल जाएगा। मैं बहुत सारी वीडियोस में पेटीएम भी कैश करने वाला हूँ, तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। और आपको मैं बता देता हूँ आपको किस टाइप से ये मिलेगा, किन लोगों को मिलेगा ये गिव वे में। तो फ्रेंड, ये एक ही चीज़ है मेरे पास, तो मैं एक ही आदमी को दे सकता हूँ। तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा वीडियो के अंदर, जिसने सबसे पहले और सबसे सही आंसर दिया उसको ये गिव वे मिलेगा। आपको आंसर किस टाइप से देना है, आपका नाम, आंसर और अपना मोबाइल नंबर। जिसने सही आंसर दिया, सबसे पहले दिया, उसको मैं कॉन्टेक्ट करूँगा और आपसे एड्रेस मांग लूँगा, जिससे आप मुझे दे दीजिए और मैं आपको घर तक पहुँचवा दूँगा। तो वीडियो देखिए और फटाफट से आंसर दीजिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मेरी हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो फ्रेंड, हम सबसे पहले यहाँ पर एक पीवीसी पाइप लेंगे। और फ्रेंड, ये जो पीवीसी पाइप आपको नल फिटिंग की शॉप पर मिल जाएगा आराम से। और फ्रेंड, इस पीवीसी पाइप की लेंथ मैंने यहाँ पर 15 से 20 सेंटीमीटर के बीच में लिए। आप अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हो, आपको कितना लंबा इसका सोल्डरिंग आयरन बनाना है। इसके बाद फ्रेंड, यहाँ पर हम लेंगे एक हीटिंग एलिमेंट्स। और फ्रेंड, ये हीटिंग एलिमेंट्स आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिल जाएगा, जैसे देख सकते हो 4 सोल्डरिंग आयरन 220 वोल्ट से 230 वोल्ट। तो फ्रेंड, ये मुझे 10 रुपये में मिला है इलेक्ट्रॉनिक शॉप से। आप अपने आसपास ढूंढ लीजिए, आपको जहाँ पर मिलता है वहाँ से खरीद लीजिए, इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिल जाता है आराम से। इसके बाद फ्रेंड, जैसे देख सकते हो ये इस टाइप का होता है, और इसके अंदर 2 वायर रहते हैं, जो दोनों वायर में हम यहाँ पर 220 वोल्ट देंगे तो ये हमारा वर्क करेगा। इसके बाद फ्रेंड्स, आपको इस टाइप की एक कील लेनी है, या फिर एक लोहे की रोड ले लीजिए, या फिर आपको जहाँ तक हो सके आप कॉपर का लीजिए। मेरे को कॉपर का नहीं मिल रहा था, इसलिए मैं यहाँ पर लोहे का यूज़ कर रहा हूँ। फ्रेंड, इसके बाद इसे आगे से ठोक कर इसे चपटा कर लेंगे हम यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, जैसे देख सकते हो मैंने इसे एक साइड में चपटा कर लिया है, और दूसरी साइड से मैंने जो सोल्डरिंग आयरन की बीट होती है उस टाइप का शेप दे दिया है। इसके बाद फ्रेंड्स, ये जो हमारा एलिमेंट है उसको इस टाइप से लगाएंगे इसके अंदर। उसके बाद हम एक थोड़ा वायर लेंगे कॉपर का, या फिर कोई सा भी ले सकते हो पतला वाला, और इसको इस टाइप से यहाँ पर आटी दे के थोड़ा बांध देंगे, ताकि ये हमारा बार बार आगे पीछे हिलेगा नहीं और निकलेगा नहीं। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर थोड़ा सा इसको अटकाना है, अभी ज़्यादा आपको टाइट नहीं लगाना है, क्योंकि मैं आपको और भी आगे इसमें आइडिया दिखाऊंगा, ताकि हिलेगा नहीं बार बार। इसके बाद फ्रेंड्स, ये हमारा तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इस टाइप का वायर लेना है। थोड़ा मैंने इसे आगे से लॉन्ग छील लिया, थोड़ा आपको ज़्यादा छीलना है। अगर आपके जैसे देख सकते हो एक वाला वायर इसके ऊपर हमारे थोड़ी मोती लगे हुए हैं, लेकिन दूसरे वाला डायरेक्ट खुला हुआ है, तो इसे भी हमें थोड़ा पैक करना होगा यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर वायर इसको भी थोड़ा लंबा कर दूँगा, और जो हमारे निक्रोम वायर इसको इस टाइप से ऊपर आटी दे दूँगा। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे जो हीटिंग एलिमेंट आते हैं उसके अंदर दोनों वायर लंबे होते हैं, लेकिन इसके अंदर लंबा नहीं है, इसलिए यहाँ पर थोड़ा इसको हमें इस टाइप से मोड़कर थोड़ा वायर लगाना होगा। तो ये हमने लगा दिया फ्रेंड्स। इसके बाद यहाँ पर मैं एक स्लीव ले रहा हूँ फ्रेंड्स, फाइबर स्लीव होता है ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप से मिल जाएगी। 2 रुपये में आपको लगभग 3 फीट के आसपास मिल जाएगी, काफ़ी लंबी मिलती है। तो इस टाइप से इसे लगा दीजिए। और अब हम क्या करेंगे, दो इस टाइप का आपको पाइप लेना हुआ है, लोहे का ले लीजिए, एल्यूमिनियम का ले लीजिए, कॉपर का ले लीजिए, कोई सा भी ले सकते हो आप अपने हिसाब से। और इसका हम आप हीटिंग एलिमेंट जो है इसके अंदर डाल देंगे हम, और इसे दूसरी साइड से मैंने थोड़ा चपटा कर लिया फ्रेंड इस टाइप से, ताकि हीटिंग एलिमेंट से हमारा इसके अंदर फिक्स आ जाएगा। तो इसके दोनों वायर इस टाइप से डाल देंगे अंदर। तो ये जो देख सकते हो मैंने इसके अंदर डाल दिया। अब फ्रेंड, इसको थोड़ा सा इस टाइप से लगा कर दबा देंगे हम, और इसे अंदर की साइड में फिट कर देंगे। देख सकते हो ये हमारा फिक्स हो चुका है इसके अंदर। अब फ्रेंड, हमें क्या करना है, इसे आगे से पैक कर देंगे हम। तो पैक करने के लिए यहाँ पर मैं एम सील का यूज़ कर रहा हूँ फ्रेंड्स। जैसे देख सकते हो 10 रुपये में मिल जाएगी आपको एम सील मार्केट में। इसको हम निकालेंगे यहाँ पर, और दोनों इसके अंदर से पेस्ट टाइप का निकलेगा 2। तो इन दोनों को हम निकाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे, ताकि ये हमारा बाद में मिक्स होने के बाद, सूखने के बाद ये अच्छे से टाइट हो जाता है। और फ्रेंड्स, ये एम सील जो होती है ये हीट प्रूफ होती है सूखने के बाद। इसे एक दिन आप सूखने के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाती है, और ये बाद में पिघलती भी नहीं और जलती भी नहीं है फ्रेंड्स। इसी खास बात ये होती है। तो इस टाइप से आगे की साइड में इसे पैक कर देंगे हम, और जो हमारा बीट होगा वो बार बार निकलेगा भी नहीं और हिलेगा भी नहीं फ्रेंड्स। तो ये हमारा फिक्स हो चुका है यहाँ पर।
इसे सूखने के लिए छोड़ देते हैं हम। अब फ्रेंड हमें क्या करना है, एक एलईडी लेनी है, आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप से मिल जाएगी, 1 रुपये की मिल जाती है। उसके बाद एक रजिस्टर लेना है और रजिस्टर की वैल्यू है 100 के ओम की, ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स इसे एलईडी में लगाना है हमें, तो एक कोई सी भी लेग में अब इसे लगा दीजिए। उसके बाद फ्रेंड आपको एक डायोड लेना है इस टाइप का, और डायोड का नंबर है 1N4007। ये भी आपको 1 रुपये का मिल जाएगा अगर आप एक लेके आते हो। तो आपको क्या करना है, जो इसकी सिल्वर कलर की पट्टी जो होती है वो आपको प्लस वाले लेग में लगानी एलईडी के। तो जैसे देख सकते हो मैंने इस टाइप से लगा लिया है और दोनों को सोल्ड कर लिया है। काफ़ी आसान है फ्रेंड्स, देख लीजिए आप। और अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसमें जो हमारा पीवीसी पाइप जो लिया था हमने, जब हैंडल बनाएंगे इसमें होल कर देंगे हम, ताकि इस एलईडी को हम यहाँ पर फिक्स कर सके इस टाइप से। तो मैं यहाँ पे इसमें होल कर देता हूँ। और होल करने के लिए मैं जो ड्रिल मशीन यूज़ कर रहा हूँ फ्रेंड्स, ये मैंने इसकी वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पर डाल रखी है मैंने चैनल पर, आप जाकर देख सकते हो। और जो बैटरी का यूज़ कर रहा हूँ इसे चलाने के लिए फ्रेंड्स, ये 12 वोल्ट की बैटरी भी मैंने खुद ने बनाई है, आप जाके देख सकते हो। 40 रुपये में हमारी बन के तैयार हो चुकी थी ये, सॉरी 40 नहीं 80 रुपये लगे थे इसमें। तो इसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर एक फैन रेगुलेटर लेना है इसकी स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए। तो ये 40 रुपये का मिल जाएगा आपको लोकल मार्केट में। और इसे हम यहाँ पर खोलना होगा फ्रेंड्स, क्योंकि इसकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है और जो हमारा हैंडल है उसके अंदर ये हमारा आएगा नहीं। तो इसे खोलकर इसके अंदर का जो छोटा सा भाग है हम इसके अंदर लगाएंगे। तो इसे खोलना आसान है फ्रेंड्स, आप ऊपर का इसका केप निकाल दीजिए, उसके बाद एक स्क्रू लगा हुआ है इसे खोल दीजिए यहाँ पर। तो फ्रेंड इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे रजिस्टर लगे होते हैं जो हम इसमें वोल्टेज देंगे और इसको जो हम घुमाएंगे ऊपर से, तो इसमें रजिस्टर इसकी वैल्यू और जो वोल्टेज को कम कर देगा, जिससे हमारे एलिमेंट को कम करंट मिलेगा और वो कम ज़्यादा हीट होगा। तो इसको हम यहाँ पे फिट करेंगे। तो जिस टाइप से हमने एलईडी के लिए होल किया था उस टाइप से इसको यहाँ पर भी एक होल करना होगा और अंदर की साइड में इसे फिट कर देंगे हम। तो अब हमने सारे तैयार कर लिया फ्रेंड्स। और एलईडी के मैंने तो 2 वायर और लगा दीजिए एक्स्ट्रा, ताकि हम इसमें वायर कनेक्ट कर सके। तो फ्रेंड आपको जो हमारे हीटिंग एलिमेंट है उसके जो 2 वायर है उसमें दोनों एलईडी के वायर को लगाना है हमें। तो इस टाइप से जैसे देख सकते हो दोनों हीटिंग एलिमेंट के वायर है उसके अंदर मैंने दोनों एलईडी के वायर को कनेक्ट कर दिया है इस टाइप से। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, कोई ज़्यादा कठिन नहीं है, काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, तो एक कोई सा भी वायर ले लीजिए और उसके अंदर हमें जो फैन रेगुलेटर है उसका एक वायर लगाना है। तो फ्रेंड यहाँ पर प्लस माइनस कोई भी टेंशन नहीं है, क्योंकि ये एसी करंट है। तो एसी करंट में प्लस माइनस नहीं होता है, होता तो है लेकिन वो बार बार इधर से उधर होता रहता है। तो हमें इसकी टेंशन नहीं है कि प्लस माइनस कौन सा लगाना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, एक वायर डायरेक्ट हम क्या करेंगे हीटिंग एलिमेंट में लगाएंगे और दूसरा वाला वायर फैन रेगुलेटर में लगाएंगे, ठीक है, जिसे हम डायरेक्ट 220 वोल्ट देंगे। तो यहाँ पर मैं इसको कनेक्शन कर देता हूँ। एक वायर मैं डायरेक्ट हीटिंग एलिमेंट में लगा रहा हूँ और दूसरा वाला जो वायर है वो हम फैन रेगुलेटर से होकर हीटिंग एलिमेंट में जाएगा, जो हमारे वोल्टेज को कम ज़्यादा करेगा। तो ये मैं कनेक्शन कर दिया फ्रेंड यहाँ पर। तो फ्रेंड यहाँ पर जो आपकी एलईडी है उसको यहाँ पर पैरेलल में कनेक्ट करना है और जो फैन रेगुलेटर है उसे सीरीज में कनेक्ट करना है, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारा कनेक्शन हो चुका है और जहाँ पर हमने कनेक्शन किया है वहाँ पे हमें इंसुलेट कर देंगे इसे। तो यहाँ पर मैं इलेक्ट्रॉनिक टेप जो होती है हमारी उसे कनेक्शन कर देता हूँ, ताकि इसके अंदर हमारा शॉर्ट सर्किट ना हो और हमारा करंट वरेंट ना लगे। तो इसके बाद जो हमारा हैंडल है इसके अंदर हम फिट कर देंगे इसको। तो इसे जहाँ पे हमने होल किया था एक तो एलईडी का और दूसरा वाला जो हमने फैन रेगुलेटर का यूज़ किया था इसके अंदर, उसके भी होल किया था मैंने, तो उसके अंदर मैं यहाँ पे फिट कर देता हूँ इसे। तो जैसे देख सकते हो वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं फटाफट से आपको करके दिखा देता हूँ इसको। आसान सा काम है फ्रेंड्स ये। तो इसमें कर दिया मैंने, जैसे देख सकते हो एलईडी को मैंने इस टाइप से अंदर की साइड में डाल दिया है और इसको भी फैन रेगुलेटर को भी डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पर ऊपर केप लगाएंगे इसके और ये हमारा काम करने के लिए तैयार हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब हमें क्या करना है, जो हमारा हीटिंग एलिमेंट है आगे वाला उसको भी यहाँ पर पैक कर देंगे। तो इसे मैं यहाँ पर मैं पैक करने के लिए एमसील का ही यूज़ करूँगा, जिस टाइप से मैंने आगे की बीट को लगाया था। तो जैसे देख सकते हो यहाँ पे एमसील मैंने लगा दी है और इसे मैंने सूखने के लिए छोड़ दिया था, तो ये अच्छे से टाइट हो चुका है, देख सकते हो। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, इसमें पीछे की साइड में एक पैकिंग लगा देंगे हम, ताकि ये जो वायर है बार बार निकलेगा नहीं। तो इसकी पैकिंग के लिए मैं यहाँ पर एक प्लास्टिक का टुकड़ा मैंने गोल कट किया इस टाइप से, देख सकते हो आप, और बीच में एक होल कर दिया मैंने। तो इस होल में से हम जो वायर है फ्रेंड्स इसको निकालेंगे, लेकिन वायर में हम सबसे पहले एक गिठान लगा देंगे, ताकि जो हमारा वायर है फ्रेंड्स वो खींचने में ना आएगा। और अगर डायरेक्ट खींचने में आता है फ्रेंड तो अंदर से वायर टूट सकता है और आपका जो सोल्डरिंग आयरन है वो ख़राब हो जाएगा, तो आपको वापस इसे रिपेयर करना होगा। तो इसलिए आप इसमें एक गिठान लगा दीजिए, जिससे ये बार बार खींचने में नहीं आएगा। इसके बाद जो हम जो पीछे की पैकिंग है उसको लगा देंगे यहाँ पर इस टाइप से, और एक फेविक्विक लगा देंगे, चिपका देंगे इसे अच्छे से।
तो फ्रेंड्स जैसे देख सकते हो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें इसमें फिनिशिंग का काम कर देंगे। तो इसे फिनिशिंग के लिए मैं एक सैंड पेपर ले रहा हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अभी क्या है कि ये वाइट कलर का है, तो वाइट कलर पे क्या होता है कि मोबाइल की जो लाइट है वो भी पड़ती है और कैमरा इसे फोकस नहीं करता है, तो इसलिए आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ रही होगी देखने में। तो फ्रेंड यहाँ पर हम इसे सैंड पेपर के द्वारा अच्छे से फिनिशिंग कर देंगे। और एलईडी जो दिख रही है आपको ऊपर से, इस एलईडी को भी हम थोड़ा यहाँ पे घिस देंगे और इसे जो हमारा हैंडल है उसके लेवल में लेके आ जाएंगे। तो उससे क्या होगा फ्रेंड, ये एलईडी इस टाइप से दिखेगी हमें जैसे कि हमारे हैंडल के अंदर ही बिल्कुल फिक्स होकर आई है, जैसे कंपनी में से आती है। तो इसको मैं यहाँ पे घिस देता हूँ। तो जैसे देख सकते हो फ्रेंड हमने इसे बिल्कुल क्लीन कर दिया है। और एलईडी जो ऊपर उभरी हुई थी उसे मैंने एकदम फिनिश कर दिया जैसे हमारे हैंडल के अंदर है इस टाइप से। और पीछे से मैंने इसे बिल्कुल फिनिशिंग कर दिया है। और अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मार्कर लेना है और मार्कर से एक निशान करना है। तो जैसे देख सकते हो यहाँ पर मैं निशान लगा देता हूँ। इसका मतलब ये होगा फ्रेंड, यहाँ पर हमारा ऑफ हो जाएगा, यहाँ पर हमारा पॉइंट है एक, जिससे इसकी हमें याद पड़ जाए कितनी ज़्यादा हीट हो रहा है। तो मैं इसे चला के दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं 220 वोल्ट से इसे डायरेक्ट लगाता हूँ और मैंने पिन लगा दी है फ्रेंड्स। और जो देख सकते हो हमारी एलईडी ऑन नहीं है अभी, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा पॉइंट है ऑफ के ऊपर सेट हो रहा है। अब मैं इसे यहाँ पर जैसे जैसे बढ़ाऊँगा जो हमारी एलईडी है वो और ज़्यादा ब्लिंक होती जाएगी, मतलब इसमें रोशनी बढ़ती जाएगी। जैसे देख सकते हो ये मैंने ऑफ कर दिया है। अब मैं इसे चालू कर रहा हूँ, हमारे एलईडी इंडिकेटर वो वर्क कर रहा है। इसके बाद यहाँ पर इस टाइप से हमें घुमाकर इसकी जो हीट है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं हम। तो इसे थोड़ी देर छोड़ देते हैं ताकि ये गर्म हो जाएगा। और फिर ये करंट नहीं मारता, जैसे देख सकते हो मैं यहाँ पे टच करके दिखा रहा हूँ आपको, ये करंट नहीं मारेगा क्योंकि फ्रेंड्स ये एलिमेंट जो हमने मार्केट से ख़रीदा है इसमें इंसुलेट होकर आता ही है, तो करंट नहीं मारता ये। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड आज का क्वेश्चन ये है कि लाइट बल्ब का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था। आपको पूरा नाम बताना है उस वैज्ञानिक का और अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर और आंसर आप कमेंट कर दीजिए। जिसका आंसर सही होगा और सबसे पहले होगा मैं उसे कांटेक्ट करूंगा और उसका एड्रेस लेकर आपके घर तक ये सोल्डरिंग आयरन भिजवा दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे देख सकते हो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है और हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है। जैसे देख सकते हो वीडियो के अंदर ये अच्छे से मेल्ट कर रहा है हमारे सोल्डरिंग वायर को। और फ्रेंड कुछ दिनों के बाद मैं एक कैमरा ख़रीद रहा हूँ जिससे आपको वीडियो क्वालिटी में और भी अच्छी मिलेगी। तो अभी क्या है, मेरे पास इतना बजट नहीं था फ्रेंड्स कि मैं एक कैमरा खरीद सकूँ। तो अभी मोबाइल से मैं वीडियो शूटिंग करता हूँ हर वीडियोज़ की। तो आप थोड़ा सपोर्ट कीजिए ताकि मैं एक कैमरा खरीद सकूँ और आपको और भी अच्छी वीडियो दे सकूँगा। तो फ्रेंड्स आपका सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है अभी। मैं ऐसा नहीं कि आपसे पैसे मांग रहा हूँ या फिर कुछ भी, बस आपका प्यार चाहिए मुझे। आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, क्योंकि यार लाइक से क्या होता है कि और दिल को खुशी मिलती है कि अपनी वीडियो को कोई लाइक कर रहा है, कोई पसंद कर रहा है, जिससे और भी वीडियो बनाने के लिए आइडिया मिलते हैं। तो इसी टाइप से आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए। ठीक है फ्रेंड्स। और इस टाइप से आप अपने पैसे बचा सकते हो। 500-600 रुपये का मिलेगा आपको ऑनलाइन ये वाला। तो फ्रेंड कैसी लगी आपको वीडियो फटाफट से मुझे कमेंट करके बताइए। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। और अभी तक आपने आंसर नहीं दिया है तो आंसर दीजिए और देखते हैं कौन जीतता है गिवे। मैं अगली वाली वीडियो में उसका बता दूंगा किसने गिवे जीता है और मैं आपको डायरेक्ट कांटेक्ट कर लूँगा अगर आपने नंबर दिए है और सही आंसर दिया है तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।